एक और जमाई। हम सब सोचते हैं कि यॉविंग का मतलब आई एम जस्ट टायर्ड, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यौन करना सिर्फ थकान की निशानी नहीं है? इट्स अ कॉम्प्लेक्स बॉडी रिफ्लेक्स विद मेनी सरप्राइजिंग रीजंस। तो सबसे पहले और सबसे इंटरेस्टिंग रीजन है ब्रेन कूलिंग। रिसर्च सजेस्ट करती है कि जब हमारा ब्रेन ओवर हीटेड हो जाता है, स्पेशली व्हेन वी आर टायर्ड, बिकॉज अ टायर्ड ब्रेन वर्क्स हार्डर, अ बिग yawn helps. It brings a rush of cooler air into your lungs and stretches your jaw and increasing the blood flow to your brain. So think of it as your brain's internal AC. सो नेक्स्ट, बोर्डम एंड लो स्टिमुलेशन। जब आप किसी बोरिंग क्लास में हो या लॉन्ग मीटिंग में, तब ब्रेन एक्टिविटी स्लो डाउन हो जाती है। देन यॉविंग हेल्प्स टू वेक अप योर ब्रेन बाय इंक्रीजिंग योर ब्लड फ्लो एंड ऑक्सीजन, गिविंग इट अ लिटिल जॉट ऑफ अलर्टनेस। इट्स लाइक योर ब्रेन इज सेइंग हे लेट्स गेट सम एक्शन हियर। और ये भी देखा होगा कि एक को जमाई आती है तो दूसरे को भी आती है। दैट्स कंटेजियस यॉविंग। ये सिर्फ इंसानों में ही नहीं बल्कि एनिमल्स में भी होता है। इट्स अ साइन ऑफ एम्पैथी एंड सोशल बॉन्डिंग। जब हम किसी को यौन करते हुए देखते हैं तो हमारा मिरर न्यूरॉन सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है, कनेक्टिंग अस इमोशनली। इट्स अ सबकॉन्शियस वे ऑफ सेइंग आई फील यू। सरप्राइजिंगली, yawning can also be linked to your stress and anxiety. बॉडी ट्राई करती है रेगुलेट करने की। A big yawn can help to reset your breathing and heart rate and bringing a sense of calm. It's a natural stress buster for some. So next time when you yawn, remember it's not always needing a nap. It's your amazing body's way of cooling down, boosting alertness, connecting with others, or even managing stress. It's a truly magic trick of your brain.